तो दोस्तों हम सब लोग अपनी थकान मिटाने के लिए नींद तो लेते ही हैं, पर दोस्तों क्या कभी आपने सोचा है कि हम नींद लेते वक्त छींक सकते हैं? ये सवाल आपको अजीब लग सकता है, मगर जब हम एक आरामदायक गहरी नींद का लुत्फ उठा रहे होते हैं तो उस समय हम छींक नहीं सकते, और वहीं अगर हमारी नींद गहरी नहीं है तो हम छींक सकते हैं। दरअसल बात ऐसी है कि जब हम एक गहरी नींद में होते हैं तो उस समय हमारी छींकने में मदद करने वाली नर्व भी रेस्ट की स्टेट में होती है, जिस कारण हम छींक नहीं पाते, और उस मोमेंट को हम रैपिड आई मूवमेंट स्लीप भी बोलते हैं, यानी कि REM स्लीप भी बोलते हैं। और दोस्तों जब हम गहरी नींद में नहीं होते तो हम एक ऐसी जागृत स्थिति में होते हैं जिसका अंदाजा हमें भी नहीं लगता, और जिस कारण हम नींद में भी छींक पाते हैं। तो दोस्तों अगर तो आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आपको ऐसी वीडियो देखनी है तो हमारे साथ जुड़ जाइएगा नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन के साथ।